चाइना की होगी। ये गाड़ियों के अंदर ज्यादातर कोड आता है मिस फायर। अगर थोड़ा सा पेट्रोल गंदा आ जाए तो रैंडम मिस फायर, जैसा कि चंगान के अंदर ये कोड आता है रैंडम मिस फायर का। ये कोई चीज टूट जाए तो उसको अच्छे तरीके से रिपेयर नहीं होता, एल्फियां लगा के लगा देते हैं। जब तक गाड़ी आपकी ओरिजिनल जेन्युइन है वो जल्दी काम नहीं निकालेगी। आ जाएगी बात गाड़ी के कैम सेंसर। ये गाड़ी के कैम सेंसर दो लगे हैं, एक इस साइड पे लगा है, एक इस साइड पे लगा है। अगर आपकी गाड़ी के दो सिलेंडर काम कर रहे हैं और दो काम नहीं कर रहे तो आपकी गाड़ी के कैम सेंसर का भी फॉल्ट हो सकता है। ग्लोरी गाड़ी है और इस गाड़ी का कोड आता है रैंडम मिस फायर 1, 2, 3 और 4। 8 सिलेंडर का, चारों सिलेंडर का कोड आ रहा है जी। इस गाड़ी का हम कोड क्लियर करेंगे। किस तरह करेंगे इस कोड को क्लियर करने, सबसे पहले हमने इस गाड़ी के प्लग भी चेंज किए। 2 से 3 सेट प्लग चेंज करने के बाद भी गाड़ी के अंदर रैंडम मिस फायर का कोड नहीं जा रहा था। जैसे ही गाड़ी थोड़ी सी चलती थी तो गाड़ी के अंदर मिसिंग स्टार्ट हो जाती थी और गाड़ी आगे नहीं चलती थी। इस चीज को खत्म करने के लिए, मिसिंग फिक्स करने के लिए ग्लोरी गाड़ी को हमने खोल लिया। तो हम क्या देखते हैं कि इस गाड़ी की हमने टर्बो भी खोली, इस गाड़ी का हमने ईसीएम भी खोल लिया। ऑल जो पार्ट्स होते हैं मिसिंग के रिलेटेड हमने खोल लिए। इस गाड़ी की फ्यूल टैंक भी खोल रहे हैं। इस गाड़ी के फ्यूल टैंक के अंदर जो पंप है वो भी खोलेंगे। गाड़ी का सारा पेट्रोल हम चेंज कर देंगे, क्योंकि ये मसला तब आया जब कस्टमर ने इस गाड़ी के अंदर पेट्रोल डलवाया। पेट्रोल डलवाने के बाद थोड़ी देर गाड़ी चली ठीक, उसके बाद गाड़ी मिसिंग स्टार्ट कर दी। तो इस गाड़ी की सोल्यूशन क्या है, आज हम इस गाड़ी की सोल्यूशन करेंगे। शिव ऑटो के EFI इलेक्शन एंड कार एसी गुजरावाला रोड, जना चौक, हाफजाबाद हमारी लोकेशन है। आप अगर लाहौर से आते हैं तो आपको हानका डोगरा इंटरचेंज, जो कि शेखपुरा से बाद आ जाएगी, हरन मीनार के बाद आएगी और खानका डोगरा इंटरचेंज। वहां से आपको 15 से 20 किलोमीटर हाफजाबाद मिलेगा। लोकेशन आप मेरे इसी नंबर पे व्हाट्सएप करें, आपको ऑटोमेटिकली मिल जाएगी। अगर आप इस्लामाबाद से आते हैं तो आपको पिंडी भटिया इंटरचेंज से आगे आएगी कोड सर्वर इंटरचेंज। तो उस इंटरचेंज से आप उतरेंगे तो 15 से 20 मिनट में आप 15-20 किलोमीटर में जो सफर तय करेंगे आप हाफजाबाद। इसी नंबर पे मैसेज करेंगे आपको। और आप अगर गुजरावाला गुजरात मीरपुर वाली साइड से आते हैं, खारियां वाली साइड से, तो आपको पहले गुजरावाला आलम चौक से आपको हाफजाबाद मिलेगा, जो कि आपको 40 किलोमीटर आधे घंटे की मुसाफत पे आपको हाफजाबाद। इसी नंबर पे लोकेशन आपको मिल जाएगी अगर आप मैसेज करेंगे व्हाट्सएप पे। तो बात करते हैं इस गाड़ी की मिसिंग को हम किस तरह खत्म करेंगे। इस मिसिंग को खत्म करने के लिए इस गाड़ी की हर चीज ही तकरीबन खोल दी है। गाड़ी की थ्रॉटल मैंने इस गाड़ी की क्लीन की है। थ्रॉटल के बाद इस गाड़ी की टर्बो है। टर्बो जब मैंने चेक की तो टर्बो भी देखने में, नई गाड़ी की टर्बो इतनी जल्दी खराब नहीं होती, तो ये टर्बो बिल्कुल ठीक वादिया नजर आई कि ये ठीक है। इसके बाद गाड़ी का ईसीएम है, तो इस गाड़ी का बोश का ईसीएम होता है। ये गाड़ी जितनी भी शान हो गई, ग्लोरी हो गई, इसके बाद अदर गाड़ियां हो गई, ये गाड़ियों के अंदर ज्यादातर कोड आता है मिस फायर। अगर थोड़ा सा पेट्रोल गंदा आ जाए तो रैंडम मिस फायर, जैसा कि चंगान के अंदर ये कोड आता है रैंडम मिस फायर, सिलेंडर मिस फायर 1, 2, 3, 4। तो इस गाड़ी की सोल्यूशन के लिए हमने ये सारी चीजें जब खोली तो क्या देखते हैं कि इस गाड़ी का ये मैनिफोल्ड वाला हिस्सा ये भी गंदा है और ये पाइप टूटा हुआ है, एयर पाइप। ये देखें जी, इस जगह पे एल्फियां लगा के ये हिस्सा लगाया गया। अभी हम इसकी सोल्यूशन भी करेंगे। इसके बाद गाड़ी के फ्यूल इंजेक्टर ही बड़े महंगे हैं। इस गाड़ी के 40,000 रुपए के इंजेक्टर हैं, जो कि इस मिसिंग को खत्म करने के लिए कस्टमर ने मंगवाए और फिर भी उसका मसला हल नहीं हुआ। अभी हम वही दोबारा इंजेक्टर लगा रहे हैं। इंजेक्टर लगाने के बाद गाड़ी की इंशाल्लाह मिसिंग क्लियर करेंगे। ये सारी चीजें जब हम क्लीन करेंगे, प्रॉपर तरीके से जब लगाएंगे, रैंडम मिसफायर का कोड क्यों आता है जब इस तरह की आपकी गाड़ी के साथ ज्यादतियां होती हैं, ये कोई चीज टूट जाए तो उसको अच्छे तरीके से रिपेयर नहीं होता, एल्फियां लगा देते हैं। जब तक गाड़ी आपकी ओरिजिनल जेन्युइन है वो जल्दी काम नहीं, वैसे काम स्टार्ट हो जाएंगे तो आपकी गाड़ी काम निकालना
शुरू कर देगी। स्पार्क कॉयल अगर आपकी गाड़ी की थोड़ी सी भी वीक है तो रैंडम मिस फायर का फिर भी मिस फायर 1 2 3 का कोड आएगा। आ जाएगी बात गाड़ी के कैम सेंसर। ये गाड़ी के कैम सेंसर दो लगे हैं, एक इस साइड पे लगा है, एक इस साइड पे लगा है। अगर आपकी गाड़ी के 2 सिलेंडर काम कर रहे हैं और 2 काम नहीं कर रहे तो आपकी गाड़ी के कैम सेंसर का भी फॉल्ट हो सकता है। ये गाड़ी का VTI सेंसर है, ठीक है, ये भी आपने चेक करना है, ये भी लाजमी काम करता होगा। अगर ये काम नहीं करेगा तो आपकी गाड़ी की एक्स्ट्रा पिक नहीं होगी। ये गाड़ी का मैनिफोल्ड सेंसर है, ये मैप सेंसर, ये देखें जी, ये भी सेंसर का मसला हो सकता है, ये भी सेंसर अभी हम वॉश करेंगे। ECM को आपने लाजमी रीसेट करना है, बैटरी की वायर आपने इसकी लाजमी उतार देनी है। जब आप ये सारे काम करेंगे आपको एक एक्स्ट्रा काम करवाने का एक्स्ट्रा मजा आएगा यार। आपकी गाड़ी की पिक अच्छी होगी, एवरेज अच्छी होगी, माइलेज अच्छी होगी और सबसे बड़ी बात मिस फायर खत्म हो जाएगा। कैटालिटिक कन्वर्टर है जी गाड़ी का, ये जी गाड़ी का कैटालिटिक कन्वर्टर अंदर से चेक करवाएं, हमने रात को साफ किया था। बहरहाल साफ करने के बाद भी गाड़ी का मसला हल नहीं हुआ। अभी इसका कैट फिल्टर बिल्कुल साफ है, पहले इसका साइडों से थोड़ा बहुत ब्लॉक था, अभी कैट फिल्टर हमने ओके कर दिया। कैट फिल्टर ओके करने के बाद भी हमारी गाड़ी का ये फॉल्ट क्लियर नहीं हुआ था। अभी सारी चीजें हमने ओपन की, साफ करेंगे, इंशाल्लाह गाड़ी के अंदर आने वाला ये मिस फायर रैंडम मिस फायर का कोड खत्म हो जाएगा। अलशिव ऑटो केयर EFI इलेक्शन एंड कार एसी गुजरांवाला रोड जना चौक अहमदाबाद। इस गाड़ी की फ्यूल टैंक के अंदर जितना भी पेट्रोल है वो अब सारा चेंज कर ताकि गाड़ी के अंदर जो गंदा पेट्रोल है वो खत्म हो जाए। वो नया पेट्रोल डाल के गाड़ी को जब स्टार्ट करेंगे इंशाल्लाह गाड़ी ओके हो जाएगी। इससे पहले भी 2 ग्लोरियां मेरे पास इसी तरह आई, यही फॉल्ट था, तो उसका मैंने फ्यूल पंप चेंज किया फिर भी मसला हल नहीं हुआ। बहरहाल जब मैंने उस गाड़ी का फ्यूल टैंक खोला, उसका पेट्रोल चेंज किया, उसके प्लग चेंज किए तो मसला हल हो गया। अलशिव ऑटो केयर EFI इलेक्शन एंड कार एसी गुजरांवाला रोड चना चौक अहमदाबाद।